तो आजकल किसी भी वीडियो में एडिटिंग बहुत ज़रूरी हो गई है, लेकिन सिर्फ टेक्स्ट या ट्रांजिशन से बात नहीं बनती है। एक अच्छी वीडियो के लिए बैकग्राउंड म्यूजिक, इमोशन, बैकग्राउंड आइकन्स और साउंड इफेक्ट भी ज़रूरी होते हैं। ये चीज़ें ना कि सिर्फ वीडियो को प्रोफेशनल बनाती हैं, बल्कि एंगेजमेंट भी बनाकर रखती हैं। लेकिन परेशानी ये है कि ऐसे साउंड इफेक्ट और म्यूजिक अक्सर कॉपीराइटेड होते हैं। इसलिए आज मैं YouTube ऑडियो लाइब्रेरी से कुछ ऐसे साउंड इफेक्ट लाया हूँ जिन्हें आप बिना किसी कॉपीराइट डर के अपनी वीडियो में यूज कर सकते हैं। अब मैं ये साउंड इफेक्ट आपको सुनाता हूँ। अगर इनमें से कोई सा भी साउंड इफेक्ट आपको अच्छा लगा तो आप उन्हें मेरे टेलीग्राम चैनल से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। हर साउंड इफेक्ट का नाम मैंने वही रखा है जो YouTube ऑडियो लाइब्रेरी में दिया गया है, तो आप चाहें तो इन्हें YouTube ऑडियो लाइब्रेरी में भी सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वहाँ मैं मोशन, बैकग्राउंड, साउंड इफेक्ट, आइकन्स और बहुत कुछ फ्री में डालता रहता हूँ, तो आप